छात्रों, आज हम इस हिंदी की क्लास में पाठ 10 चिड़ियाघर की सैर यह पाठ पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले चिड़ियाघर यानी क्या होता है वो आपको बताएंगे। चिड़ियाघर की सैर, इस पाठ में चिड़ियाघर का वर्णन किया गया है। इस पाठ में आपको चिड़ियाघर में पाए जाने वाले जानवरों से अवगत कराया गया है। छात्रों, चिड़ियाघर में पशु पक्षी दोनों को प्रदर्शन में रखा जाता है। चलो अब हम स्पष्टीकरण देखते हैं। यह पाठ एक लेख है। एक बार एक कक्षा में मैडम जी यानी टीचर प्रार्थना सभा के बाद बताया कि कल वे सब पिकनिक पर जाएंगे। प्रार्थना सभा यानी प्रेयर। टीचर ने बताया कि इस बार हम सब चिड़ियाघर देखने जाएंगे। मैडम की बातें सुनकर बच्चे बहुत खुश हुए। एक बच्चे ने पूछा, मयंक नाम के बेटे ने पूछा, मैडम जी क्या चिड़ियाघर में चिड़िया रहती है? मैडम जी ने समझाया कि चिड़ियाघर में कई प्रकार के पशु पक्षी प्रदर्शन के लिए रखे जाते हैं। अब पिकनिक पर जाने का दिन आ गया। सभी बच्चे मैडम के साथ चिड़ियाघर जा पहुँचे। बड़े से पिंजरे में तरह तरह के पक्षी थे। हरे तोते तो बच्चों ने पहले भी देखे थे, परंतु सफ़ेद और लाल पीले तोते देखकर सभी बच्चे हैरान रह गए। रंग बिरंगी चिड़ियों को देखकर वे मुग्ध हो गए। मुग्ध यानी मोहित होना। बच्चों ने चिड़ियाघर में शेर, भालू, चीता, बंदर, हाथी, हिरन, गेंडा, मगरमच्छ, सांप, अजगर, बतख, मोर आदि कई तरह के पशु पक्षियों को पिंजरे में बंद करके रखा था, वो देखा। जिराफ की लंबी गर्दन देखने के लिए बच्चों को अपनी गर्दनें भी ऊंची करनी पड़ रही थी। गर्दन यानी नेक। बच्चों ने इन जानवरों को अभी तक किताबों में देखा था, ओनली पुस्तकों में देखा था, लेकिन आज उन्होंने जीते जागते इधर उधर टहलते हुए जानवरों को देखा था, पशुओं को, पक्षियों को देखा था। ये देखकर छोटे छोटे बच्चे बहुत खुश हो रहे थे। बच्चों ने वनमानुष भी देखा। वनमानुष यानी एक तरह का बंदर। वनमानुष को देखते ही सभी बच्चे खुश हो गए और देखते ही रह गए। टीचर ने बताया कि शुरू में मानव का रूप वनमानुष ही था। तब बच्चों को और भी आश्चर्य हुआ। बच्चे सरप्राइज हुए। चिड़ियाघर देखना होने के बाद मैडम ने बच्चों से पूछा, बच्चों क्या आपको चिड़ियाघर कैसा लगा? सभी बच्चे एक साथ चिल्लाए, मज़ा आ गया। मैडम ने सब बच्चों को बताया कि हमारे मन में जीव जंतुओं के प्रति प्रेम और दया होनी चाहिए। हमें कभी किसी की जीव जंतुओं को तंग नहीं करना चाहिए। किसी भी प्राणी को तंग नहीं करना चाहिए। प्राणी मात्राओं पर प्रेम करना चाहिए तथा उनकी रक्षा करनी चाहिए। जानवर भी प्रेम के भूखे होते हैं। उन पर दया करनी चाहिए। उन्हें कभी सताना नहीं चाहिए और उनकी हमेशा रक्षा करनी चाहिए। छात्रों, आज हम इस हिंदी की क्लास में चिड़ियाघर की सैर ये पाठ हमने पढ़ा है। चिड़ियाघर क्या होता है, चिड़ियाघर में कौन कौन रहते हैं और प्राणी मात्राओं पर
हमें प्राणियों से कैसा व्यवहार करना चाहिए, ये हमने आज इस पाठ में पढ़ा है। धन्यवाद।